मम्मा, बहुत ठंड लग रही है। हमारा घर इतना कमजोर क्यों है? मम्मा, काश हमारा भी कोई मजबूत और सुंदर घर होता जिसमें बारिश का पानी कभी ना आए। बच्चों की सिसकियां सुनकर बूढ़े बरगद के कोटर से उल्लू बाबा बाहर निकल आए, जो सालों से चुपचाप इस परिवार की मेहनत और ईमानदारी को देखते आ रहे थे। कोमल बेटी, तेरा त्याग और तेरे बच्चों के लिए तेरा प्यार देखकर मेरा दिल पिघल गया है। ये लो, बांस की एक टहनी, इसे यहीं गाड़ दे। पर बाबा, एक टहनी से क्या होगा? ये कोई साधारण टहनी नहीं है। बारिश की बूंदें जब भी इस पर गिरेंगी, ये चमचमाते सोने के बांस का मजबूत घर बन जाएगा। इसमें कभी ठंड, कभी डर नहीं घुसेगा। पर याद रख, ये घर सिर्फ उसी की रक्षा करेगा जिसका दिल साफ हो। जो भी लालच या ताकत से इसे छीनने आएगा, ये घर खुद उसे करारा सबक सिखाएगा। इतना कहकर उल्लू बाबा अंधेरे में गुम हो गए। कोमल चिड़िया ने टहनी जमीन में गाड़ दी और जैसे ही बारिश की बूंदें उस पर गिरी, चमक उठा एक भव्य सुनहरा बांस का घर। मम्मा, देखो, हमारा घर सोने जैसा चमक रहा है। सुबह होते ही सोने की चमक पूरे जंगल में फैल गई। कालू कौवा अपने पेड़ से ये नजारा देखकर जल भुन गया। ये क्या, उस मामूली चिड़िया के पास सोने का महल? नहीं नहीं, ये अन्याय है। ये घर तो अब मेरा होना चाहिए। कालू जी, गुस्सा शांत करो और सीधे चलकर उससे ये घर छीन लो। वो अकेली कमजोर चिड़िया हमारा क्या बिगाड़ लेगी? दोनों कौवे उड़कर सीधे कोमल के सोने के घर के सामने जा उतरे, जहाँ लीली और गोलू खेल रहे थे। ऐ चिड़िया, सुन ले, ये चमकता घर अब हमारा है। अभी के अभी अपना सामान समेट और यहाँ से निकल जा। कालू भाई, ये घर मेहनत और सच्चाई का फल है, किसी की चोरी का हिस्सा नहीं। मैं इसे कभी नहीं दूंगी। तुम यहाँ से चले जाओ। तेरी इतनी हिम्मत? मैं जबरदस्ती इसे तोड़ डालूंगा। कालू ने जैसे ही अपनी चोंच घर की दीवार पर मारी, अचानक सुनहरी दीवार से एक हल्की चिंगारी उठी और कालू बुरी तरह चौंक कर पीछे गिर पड़ा। ये तो जलता हुआ सोना है। मिर्ची, भाग यहाँ से। कोमल चिड़िया ने गरजते हुए दोनों कौवों को पंख फड़फड़ाकर खदेड़ दिया और दोनों कौवे डरे सहमे दूर जा छिपे। अपनी हार से बौखलाया कालू कौवा अब बदला लेने की नई तरकीब सोचने लगा। तभी उसे जंगल की सबसे चालाक लोमड़ी याद आई। हाँ, लोमड़ी बहन तो जमीन पर चलती है। उस पर सोने की बिजली असर नहीं करेगी। वही मेरी मदद कर सकती है। बिल्कुल सही सोचा कालू जी। चलो, अभी उसके पास चलते हैं। कालू और मिर्ची उड़कर सीधे लोमड़ी की मान तक पहुँचे। लोमड़ी बहन, जंगल में एक सोने का शानदार घर है जो एक कमजोर चिड़िया के पास है। तुम अपने तेज पंजों से उसे उखाड़ दो। आधा खजाना तुम्हारा, आधा हमारा। सोने का घर? फिर तो देर किस बात की। चलो अभी चलते हैं। मेरे पंजों से कोई नहीं बच सकता। तीनों मिलकर सीधे कोमल के घर पर पहुंच गए। घोंसले के अंदर लीली और गोलू ये देखकर डर से कांप उठे। मम्मा, वो डरावनी लोमड़ी, अब हम क्या करेंगे? मम्मा, मुझे बहुत डर लग रहा है, कहीं वो हमें कुछ ना कर दे। मेरे बच्चों, डरो मत। उल्लू बाबा का आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ है। हिम्मत रखो। ए चिड़िया, अब तेरा कोई नहीं बचा सकता। देख, मैं अपने पंजे से ये पूरा घर पल भर में तोड़ डालूंगी। लोमड़ी ने जोर से दहाड़ते हुए अपना नुकीला पंजा सोने की दीवार पर दे मारा, मगर जैसे ही उसका पंजा घर से टकराया, पूरे घर में तेज बिजली की तरह करंट दौड़ गया। ये क्या हुआ? मेरा पूरा शरीर झंझना उठा। बचाओ! करंट का जोरदार झटका खाकर लोमड़ी उछलकर दूर जा गिरी। उसके पंजे बुरी तरह सुन्न पड़ गए थे। ये देखकर कालू और मिर्ची डर के मारे कांपने लगे। ये तो सच में कोई साधारण घर नहीं है। भागो यहाँ से, वरना अगली बारी हमारी होगी। तीनों बुरी तरह डरे सहमे जंगल की ओर भाग खड़े हुए। तभी शोर सुनकर मिट्ठू तोता और बंटी कबूतर दौड़े हुए वहां पहुंचे। कोमल बहन, तुम और बच्चे तो ठीक हो ना? हमने दूर से सारा तमाशा देखा। सच में लालच और ताकत की हार होनी ही थी। तुम्हारा साफ दिल ही तुम्हारी सबसे बड़ी ढाल है। हाँ दोस्तों, उल्लू बाबा ने सच कहा था, जो ईमानदारी से कमाया जाए उसे कोई ताकत नहीं छीन सकती। मम्मा, अब तो कोई भी हमारे घर के पास नहीं आएगा। हाँ मम्मा, हमारा सोने का घर तो सबसे सुरक्षित घर है। चलो शेर भाई, उस कोमल चिड़िया के घमंड तो तोड़ना है, ताकि पता चले कि जंगल का रजा कोमल चिड़िया नहीं, आप जैसे शेर महाराज है।
तो दोस्तों, क्या आपको लगता है कि कालू कौवा अब हार मान लेगा या फिर किसी नई चाल के साथ लौटेगा? जानने के लिए बने रहिए हमारे अगले वीडियो में। सुंदर वन के बीचों बीच एक ऊंचे पेड़ पर एक प्यारा सा कागज का घर बना हुआ था। इस घर में रहती थी कोमल चिड़िया अपने 2 नन्हे मुन्ने बच्चों के साथ। आसमान में तेज धूप चमक रही थी और पूरा जंगल गर्मी से तप रहा था। लेकिन आज इस प्यारे से घर पर एक बड़ा खतरा मंडरा रहा था और इसकी भनक कोमल चिड़िया को बिल्कुल भी नहीं थी। उसी पेड़ के नीचे घनी झाड़ियों में छुपी बैठी थी काली बिल्ली। तेज धूप से बेहाल काली बिल्ली बार बार ऊपर कोमल चिड़िया के ठंडे और आरामदायक घर की तरफ देख रही थी। उसकी आंखों में लालच साफ झलक रहा था। उफ, ये गर्मी तो जान ले लेगी। ऊपर देखो कितना ठंडा और आरामदायक घर है इस चिड़िया का। बस एक बार ये चिड़िया घर से बाहर निकल जाए, फिर देखना मैं इसके बच्चों को घर से बाहर निकाल कर खुद घर पर कब्जा कर लूंगी। फिर आराम से इसी ठंडी छांव में सोया करूंगी। काली बिल्ली मन ही मन ऐसी बुरी योजना बना ही रही थी कि उधर घर के अंदर कुछ और ही चल रहा था। दोनों बच्चे गर्मी से परेशान होकर अपनी मम्मी से लिपट गए। मम्मी, इतनी गर्मी में तो कुछ ठंडा ठंडा खाने का मन कर रहा है। काश आज हमें कुल्फी मिल जाती। हाँ मम्मी, मुझे भी। प्लीज मम्मी, आज हमारे लिए मीठी मीठी कुल्फी ले आना। अरे मेरे प्यारे बच्चों, इतनी गर्मी में तो सच में कुल्फी खाने का मन करता है। अच्छा ठीक है, मैं अभी बाहर जाकर तुम दोनों के लिए ठंडी ठंडी कुल्फी लेकर आती हूँ। लेकिन सुनो, जब तक मैं ना आऊँ तुम दोनों घर के अंदर ही रहना और दरवाजा किसी के लिए मत खोलना, ठीक है? ठीक है मम्मी, हम यही रहेंगे। आप जल्दी आना। इतना कहकर कोमल चिड़िया जैसे ही अपने घर से बाहर निकली, नीचे झाड़ियों में छुपी काली बिल्ली की नजर उस पर पड़ गई। काली बिल्ली फुर्ती से पेड़ की एक डाल पर चढ़ आई और कोमल चिड़िया के ठीक सामने आ खड़ी हुई। काली बिल्ली, तुम यहाँ मेरे पेड़ के पास क्या कर रही हो? कहीं तुम मेरे बच्चों को तो परेशान नहीं कर रही थी? मैं तो बस यहाँ थोड़ी छांव लेने आई थी। लेकिन सुन लो चिड़िया, ये घर इतना सुंदर है, मुझे भी पसंद आ गया है। देखो काली बिल्ली, ये मेरा और मेरे बच्चों का घर है। कृपया यहाँ से चली जाओ और दोबारा हमारे पेड़ के पास मत आना। कोमल चिड़िया की सख्त बातें सुनकर काली बिल्ली का चेहरा गुस्से से लाल हो गया। वो पेड़ से नीचे उतरते उतरते धमकी भरे स्वर में बोली, ठीक है चिड़िया, मैं जा रही हूँ, लेकिन याद रखना, शिकारी चील तुम्हारे इस घर को तोड़ डालेगी। इतना कहकर काली बिल्ली गुस्से में वहाँ से चली गई। उसकी बात सुनकर कोमल चिड़िया का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। शिकारी चील का नाम सुनते ही उसके पंख कांपने लगे, क्योंकि पूरे जंगल में चील की ताकत और गुस्से की कहानियां मशहूर थीं। हे भगवान, अगर सच में शिकारी चील आ गया तो मेरे बच्चों का क्या होगा? मुझे जल्दी से कोई रास्ता ढूंढना होगा। मुझे अपने दोस्तों से मदद मांगनी चाहिए। घबराई हुई कोमल चिड़िया सीधे उड़कर अपने पुराने दोस्तों तोता, कबूतर और कौवे के पास पहुंची, जो पास वाले पेड़ पर बैठे बातें कर रहे थे। दोस्तों, बहुत बड़ी मुसीबत आ गई है। काली बिल्ली ने शिकारी चील को मेरे घर के बारे में बताने की धमकी दी है। वो आकर मेरा घर तोड़ देगा। मुझे बताओ, मैं अब क्या करूं? शिकारी चील? नहीं नहीं, उसका नाम सुनते ही मेरे तो पंख सुन्न पड़ गए। वो तो बहुत ही खतरनाक है। हम उसके सामने कुछ नहीं कर सकते। सच कह रहा है कबूतर। शिकारी चील की चोंच और पंजे इतने तेज हैं कि वो पल भर में किसी का भी घोंसला तोड़ सकता है। मुझे तो समझ नहीं आ रहा हम इसमें क्या मदद कर सकते हैं। दोनों दोस्तों को डरा हुआ देख कोमल चिड़िया और भी उदास हो गई। तभी तोता कुछ सोचते हुए बोला, रुको दोस्तों, घबराने की जरूरत नहीं है। मुझे अभी एक बात याद आई। जंगल के उस पार पुराने बरगद के पेड़ पर उल्लू बाबा रहते हैं। वो बहुत बुद्धिमान हैं और उनके पास हर मुसीबत का हल होता है। कोमल चिड़िया, तुम्हें अभी उनके पास जाना चाहिए। सच में तोता? ठीक है, मैं अभी उल्लू बाबा के पास जाती हूँ। शायद वो ही मेरे बच्चों को बचा सके। नई उम्मीद लिए कोमल चिड़िया तेजी से उड़ती हुई बरगद के पेड़ तक पहुंची, जहां बुद्धिमान उल्लू बाबा अपनी बड़ी बड़ी आंखें खोले शांति से बैठे थे। उल्लू बाबा, मुझे बचा लीजिए। एक शिकारी चील मेरे घर पर हमला करने वाला है। मेरे घर में मेरे 2 छोटे छोटे बच्चे हैं। मुझे नहीं पता मैं क्या करूं। घबराओ मत बेटी, तुम बिल्कुल सही जगह आई हो। रो मत, मेरे पास इसका उपाय है। इतना कहकर उल्लू बाबा ने एक चमकता हुआ कागज निकाला और कोमल चिड़िया की ओर बढ़ाया। लो,
ये जादुई कागज है, जाकर इसे अपने घर के दरवाजे पर चिपका देना। जो भी बुरे इरादे से तुम्हारे घर को छुएगा, इस कागज में से तुरंत बिजली की तेज धारा निकलेगी और उसे करारा झटका देकर भगा देगी। बहुत बहुत धन्यवाद उल्लू बाबा, आपने मेरी जान बचा ली। जाओ बेटी, अब जल्दी घर जाओ, और हाँ, निडर रहना। डरने से मुसीबत और बड़ी लगती है। जादुई कागज लेकर कोमल चिड़िया तेजी से अपने घर की तरफ उड़ चली। पहुंचते ही उसने वो चमक कागज अपने दरवाजे पर सावधानी से चिपका दिया। फिर अपने बच्चों को गले लगाकर धीरे से समझाया। मेरे बच्चों, चाहे कुछ भी हो जाए, तुम दोनों अंदर ही रहना और बिल्कुल मत घबराना, ठीक है? तभी अचानक आसमान में एक बड़ा सा साया मंडराया। जोर की फड़फड़ाहट के साथ शिकारी चील पेड़ की डाल पर आकर बैठ गया। उसकी तेज नजरें और नुकीली चोंच देखकर घोंसले के अंदर बच्चे डर से एक दूसरे से चिपक गए। मेरे बच्चों को कुछ मत कहिए, ये हमारा छोटा सा घर है, हम आपका कोई नुकसान नहीं कर रहे। बकवास बंद कर, अब मैं इस घर को तोड़ने ही वाला हूँ। इतना कहकर गुस्से में शिकारी चील ने अपने तेज पंजे कागज के घर पर मारे, लेकिन जैसे ही उसके पंजे घर को छुए, जोर की तड़तड़ाहट के साथ एक तेज बिजली की धारा निकाली और सीधे चील को जा लगी। ये क्या हुआ? बहुत तेज करंट लगा मुझे। तेज झटका लगते ही शिकारी चील पेड़ की डाल से लड़खड़ाकर नीचे जमीन पर आ गिरा। उसके सारे पर बिखर गए और वो दर्द से कराहने लगा। थोड़ी देर बाद जब वो संभल कर उठा तो उसका सारा गुस्सा और घमंड गायब हो चुका था। कोमल चिड़िया, मुझे माफ कर दो। मैंने बिना सोचे समझे तुम्हारे और तुम्हारे मासूम बच्चों को धमकाया। आज के बाद मैं फिर कभी किसी छोटे पक्षी के घर को नुकसान पहुंचाने की कोशिश नहीं करूंगा। कोई बात नहीं चील महाराज, माफी मांगने के लिए धन्यवाद। बस आगे से किसी को परेशान मत करना। शिकारी चील शर्मिंदा होकर वहाँ से उड़ गया और फिर कभी कोमल चिड़िया के घर की तरफ नहीं लौटा। बच्चों ने खुशी से बाहर झांका और अपनी मम्मी से लिपट गए। मम्मी, आप सच में बहुत बहादुर हो, आपने हमें बचा लिया। और वो जादुई कागज भी कितना कमाल का था। हाँ मेरे बच्चों, लेकिन याद रखो, सच्ची हिम्मत और अच्छे दोस्तों का साथ हो तो हर मुसीबत का हल मिल ही जाता है। उस दिन के बाद कोमल चिड़िया और उसके दोनों बच्चे अपने प्यारे कागज के घर में बिना किसी डर के खुशी खुशी रहने लगे। आधी रात को अचानक तेज आंधी जंगल में उठ खड़ी होती है। हवा इतनी जोर से चलती है कि पेड़ों की मोटी टहनियां भी कांप कर झुक जाती हैं। कोमल चिड़िया के घोंसले को एक तेज झोंका उलट देता है और उसका छोटा बच्चा चीखते हुए अंधेरे में नीचे गिर जाता है। माँ, माँ, बचाओ, मैं गिर रहा हूँ। नहीं मेरे बच्चे, रुको, मैं आ रही हूँ। तेज हवा और घुप अंधेरे में कोमल को कुछ नजर नहीं आता। बच्चा नीचे झाड़ियों में कहीं खो जाता है। कोमल घबराकर बचे हुए दूसरे बच्चे को कसकर अपने पंखों में समेट लेती है। माँ, भैया कहाँ चला गया? मुझे बहुत डर लग रहा है। डरो मत मेरे बच्चे, माँ अभी तुम्हारे भाई को ढूंढ कर लाएगी। तुम यहीं दुबक कर बैठो और हिलना मत। कोमल पागलों की तरह अंधेरे जंगल में नीचे उतरती है। हर झाड़ी, हर पत्ते को टटोलती है। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा है और आंखों से आंसू बह रहे हैं। मेरे बच्चे, तुम कहाँ हो? माँ की आवाज सुन रहे हो तो बोलो। कहीं से कोई जवाब नहीं आता। थककर और हताश होकर वो तोता और कबूतर के घोंसले तक उड़ती है। उसकी हालत देखकर दोनों चौंक जाते हैं। कोमल बहन, ये क्या हाल बना रखा है? क्या हुआ, बताओ तो सही। तोता भाई, आंधी में मेरा बच्चा घोंसले से गिरकर कहीं खो गया है। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। वो अकेला अंधेरे में डरा हुआ होगा। मेरी मदद करो प्लीज। घबराओ मत कोमल बहन, हम सब मिलकर ढूंढेंगे। चलो, कालू कौवा को भी साथ ले लेते हैं, वो ऊंचे पेड़ों से दूर तक देख सकता है। तीनों कालू कौवा के पेड़ पर पहुंचते हैं, जहां कालू और बिजली आराम से बैठे हैं। कालू भाई, बिजली भाभी, मेरा बच्चा आंधी में खो गया है। क्या तुमने उसे कहीं देखा? कृपया मेरी मदद करो। अरे कोमल बहन, इतनी रात को हम कहाँ ढूंढने निकले? सुबह होने दो, अपने आप मिल जाएगा। हाँ जी, इस अंधेरे में कुछ नहीं दिखता। हमें तो नींद आ रही है, तुम खुद ही देख लो कहीं। उनकी बेरुखी सुनकर कोमल का दिल और टूट जाता है। वो बिना कुछ कहे आंसू पोंछते हुए फिर से अंधेरे में उड़ जाती है। कालू भाई,
ये ठीक नहीं है। एक माँ का बच्चा खोया है और तुम आराम से सोने की बात कर रहे हो। छोड़ो तोता भाई, हमें ही अपनी हिम्मत से कोमल बहन के बच्चे को ढूंढना होगा। चलो हम दोनों साथ चलते हैं। तोता और कबूतर तेजी से कोमल के पीछे उड़ते हैं और अलग अलग दिशाओं में झाड़ियां छानने लगते हैं। तेज हवा और बारिश की बूंदों के बीच उनकी आवाजें बार बार गूंजती हैं, पर बच्चे का कहीं कोई निशान नहीं मिलता। दूर झाड़ियों में सहमा हुआ बच्चा अकेला कांप रहा होता है। तभी ऊपर आसमान में मंडराता शिकारी चील उसे देख लेता है और नीचे झपटने की तैयारी करता है। वाह, इतनी रात को अकेला नन्हा शिकार, आज तो मजा आ जाएगा। माँ बचाओ, कोई बचाओ मुझे। ठीक उसी वक्त कोमल की तेज नजर उस पर पड़ जाती है। वो जान की परवाह किए बिना सीधे चील के सामने आ जाती है। रुक जा दुष्ट चील, मेरे बच्चे को हाथ भी लगाया तो मैं तुझे छोड़ूंगी नहीं। चील जोर से हंसता है और कोमल की तरफ झपटता है। कोमल अपने बच्चे को पंखों में छिपाकर बचाने की कोशिश करती है। तभी पास खड़ा विशाल जादुई पेड़ अपनी आंखें खोलता है और अपनी टहनियों से चील को पीछे धकेल देता है। हट जा यहाँ से क्रूर पंछी। इस पेड़ की छाया में किसी माँ बच्चे को हाथ लगाने की हिम्मत मत करना। डर कर चील गुस्से में बड़बड़ाता हुआ अंधेरे में उड़ जाता है। कोमल कांपते हुए अपने बच्चे को कसकर गले लगा लेती है। मेरे लाल, तुम ठीक तो हो ना? माँ को माफ कर दो, मैं तुम्हें बचा नहीं पाई ठीक से। माँ, मुझे बहुत डर लगा था। मुझे लगा अब मैं तुम्हें कभी नहीं देख पाऊंगा। नन्ही कोमल, तुम्हारी ममता और साहस देखकर मेरा दिल भर आया। ये लो मेरा जादुई सेब, इसे अपने घोंसले ले जाओ। ये तुम्हारे परिवार की हमेशा रक्षा करेगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया पेड़ भैया, आपने आज मेरे बच्चे की जान बचा ली। कोमल अपने बच्चे को लेकर तेजी से घोंसले की तरफ लौटती है, जहां दूसरा बच्चा डर के मारे अब भी सहमा बैठा है। भैया, तुम वापस आ गए। माँ, तुमने भैया को ढूंढ लिया। हाँ, माँ ने मुझे उस डरावने चील से बचा लिया। हे जादुई सेब, मेरे इस घोंसले को और मेरे बच्चों को हमेशा के लिए हर तूफान और हर शिकारी से सुरक्षित कर दो। एक चमकीली रोशनी घोंसले के चारों ओर एक अदृश्य सुनहरी ढाल बना देती है। तेज हवा भी अब घोंसले को छू नहीं पाती और पूरा माहौल शांत और सुरक्षित महसूस होने लगता है। वाह माँ, अब तो कोई हवा भी हमें नहीं गिरा सकती। माँ, अब हमें किसी बात का डर नहीं रहेगा, है ना? हाँ मेरे बच्चों, अब हम पूरी तरह सुरक्षित हैं। जब तक तुम्हारी माँ की सांस चलती है, कोई तुम्हें नुकसान नहीं पहुँचा सकता। सुबह होते ही तोता और कबूतर घबराए हुए दौड़े चले आते हैं। ये जानकर राहत की सांस लेते हैं कि बच्चा सुरक्षित मिल गया। कोमल बहन, भगवान का शुक्र है बच्चा मिल गया। हमें रात भर तुम्हारी बहुत चिंता होती रही। हाँ, सुबह होते ही हम तुम्हें ढूंढने निकलने वाले थे। सच में माँ की ममता से बड़ी कोई ताकत नहीं होती। तभी शर्मिंदा कालू कौवा और बिजली भी वहां आ पहुंचते हैं। उनकी आंखों में पछतावा साफ झलकता है। कोमल बहन, हमें माफ कर दो। रात को हमें मदद करनी चाहिए थी। हमने बहुत बड़ी गलती की। हाँ, हमें बहुत शर्म आ रही है। तुम्हारी जगह हम होते तो समझ पाते कि एक माँ का दर्द क्या होता है। कोई बात नहीं, गलती हर किसी से होती है। बस आगे से याद रखना, मुसीबत में साथ देना ही असली दोस्ती है। कोमल बहन, तुम सच में सबसे बहादुर और सबसे प्यारी माँ हो। सुबह की सुनहरी धूप घोंसले पर पड़ती है। दोनों बच्चे अपनी माँ के पंखों में सुकून से दुबक जाते हैं। पूरा जंगल पक्षियों की चहचहाहट से गूंज उठता है, मानो सब मिलकर इस खुशहाल मिलन का जश्न मना रहे हो। दिन ढलते ही सारे पक्षी कोमल के घोंसले के पास इकट्ठा हो जाते हैं। रात की उस भयावह घटना के बाद जंगल में एक नई समझ पैदा हो गई है कि अकेले रहने से बेहतर है सब मिलकर एक दूसरे की रक्षा करें। कोमल बहन, हमने तय किया है कि अब से हम हर रात बारी बारी से पहरा देंगे, ताकि दोबारा किसी बच्चे के साथ ऐसा हादसा न हो। हाँ, और अगर कभी किसी को मदद चाहिए हो तो हम फौरन दौड़े चले आएंगे, चाहे रात हो या दिन। ये सुनकर मेरा दिल बहुत हल्का हो गया कालू भाई।
सच में डर और मुसीबत हमें एक दूसरे के करीब ले आती है। माँ, अब तो हम सब दोस्त मिलकर रोज शाम को खेलेंगे भी, है ना? हाँ भैया, और अब कोई डर नहीं, क्योंकि जादुई पेड़ हमेशा हमारी रक्षा करेगा। याद रखो बच्चों, जादू सिर्फ सेब में नहीं बल्कि तुम्हारी एकता और प्यार में भी है। जब तक तुम सब साथ हो, कोई ताकत तुम्हें झुका नहीं सकती। ढलते सूरज की सुनहरी किरणें पूरे जंगल पर फैल जाती हैं। सभी पक्षी मिलकर खुशी से गाना गाते हैं और कोमल अपने दोनों बच्चों को देखकर संतोष की मुस्कान बिखेरती है। आज की रात ने सिखा दिया, अपनों का साथ ही असली खजाना है। हाँ, और कोमल बहन जैसी माँ की हिम्मत ने पूरे जंगल को एक कर दिया। रात होते ही जंगल में शांति और सुरक्षा का एहसास हर तरफ फैल जाता है। कोमल अपने बच्चों को सुलाकर खुद भी चैन की सांस लेती है, ये जानते हुए कि अब वो अकेली नहीं है। हाँ तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये भावुक और रोमांचक कहानी? इससे हमें यही सीख मिलती है कि एक माँ का प्यार किसी भी तूफान, किसी भी खतरे से बड़ा होता है और सच्चा साहस व एकता हमेशा अपनों को वापस ले ही आती है। आसमान में घने काले बादल छा गए हैं और मूसलाधार बारिश जंगल के हर कोने को भिगो रही है। पेड़ों की टहनियां हवा के तेज झोंकों से कांप रही हैं। कोमल चिड़िया का छोटा सा घोंसला भी टपकने लगा है। उसके दोनों नन्हे बच्चे ठंड और भूख से थर थर कांप रहे हैं। माँ, सुबह से पेट में कुछ नहीं गया, बहुत भूख लगी है, मुझसे अब सहा नहीं जाता। माँ, पेट में मरोड़ उठ रही है, कुछ भी खाने को दे दो वरना हम मर जाएंगे। बाहर देखो कितनी बारिश हो रही है। मेरे लाल, रो मत, माँ को तुम्हारी तकलीफ देखी नहीं जाती। मैं अभी इस बारिश में भी तुम्हारे लिए दाना ढूंढने जाती हूँ, बस थोड़ा धीरज रखो, मैं जल्दी लौटूंगी। कोमल भारी दिल से घोंसले से बाहर झांकती है। बाहर तेज बारिश, तेज हवा और घना अंधेरा है। एक पल के लिए वो डगमगाती है, फिर हिम्मत जुटाकर भीगे पंखों से उड़ान भरती है। कोमल पूरे जंगल में इधर से उधर उड़ती है, हर पेड़, हर झाड़ी टटोलती है, पर बारिश ने हर जगह पानी भर दिया है। दाने बहकर कीचड़ में दब गए हैं। कहीं कोई खाने लायक चीज नजर नहीं आती। थक कर और भीग कर वो तोता और कबूतर के घोंसले तक पहुँचती है। तोता भाई, कबूतर भाई, मेरे बच्चे भूख से तड़प रहे हैं और इस बारिश में मुझे कहीं कुछ नहीं मिला। मेरी मदद करो प्लीज, मैं अकेली कहाँ कहाँ ढूंढूं? कोमल बहन, धीरज रखो, हम भी सुबह से भटक रहे हैं, हमारे पास भी ज्यादा कुछ नहीं बचा, पर चलो साथ मिलकर एक बार फिर कोशिश करते हैं। अकेले से बेहतर है साथ। हाँ, हमें उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए। शायद कालू कौआ के पास कुछ बचा खुचा दाना हो। चलो एक बार उससे पूछ लेते हैं। तीनों भीगते और थकते हुए कालू कौआ के पेड़ की तरफ उड़ते हैं, जहाँ कालू और बिजली आराम से दुबके बैठे हैं, बेफिक्र होकर बचा हुआ दाना चख रहे हैं। कालू भाई, बिजली भाभी, क्या तुम्हारे पास कुछ दाना बचा है? मेरे बच्चे भूखे हैं, इस बारिश में कहीं कुछ नहीं मिल रहा, थोड़ा सा भी दे दो तो एहसान होगा। अरे कोमल बहन, हमने भी बड़ी मुश्किल से ये थोड़ा सा दाना जोड़ा है इस बारिश से पहले। अपने बच्चों का पेट कैसे काटें? ये तो नाइंसाफी होगी। हाँ जी, इस बारिश में सब अपना अपना ही देखते हैं। हमारा भी गुजारा मुश्किल से हो रहा है, तुम कहीं और किस्मत आजमाओ, हमें माफ करना। निराश और उदास होकर कोमल आगे बढ़ती है। उसकी आंखों से बहते आंसू और बारिश की बूंदें एक होकर उसके गालों पर बह रही हैं। पंख इतने भीग चुके हैं कि उड़ना भी मुश्किल हो रहा है। तभी अचानक बादलों के बीच से शिकारी चील मंडराता दिखाई देता है। उसकी काली परछाई पूरे इलाके पर छा जाती है। डर के मारे कोमल, तोता और कबूतर तेजी से एक विशाल पुराने पेड़ की घनी जड़ों में छिप जाते हैं। ये वही रहस्यमयी जादुई पेड़ है जो सदियों से जंगल का रक्षक कहलाता है। चील गुस्से में बड़बड़ाता हुआ आगे उड़ जाता है। उसकी परछाई धीरे धीरे धुंधली होकर गायब हो जाती है। खतरा टलते ही जादुई पेड़ धीरे धीरे अपनी बूढ़ी आंखें खोलता है और अपनी टहनियां हिलाकर कोमल की दबी हुई सिसकियां सुनता है। नन्ही कोमल, इस अधेरी बरसाती रात में तुम इतनी परेशान, भीगी और थकी हुई क्यों हो? क्या बात है? बेझिझक मुझे बताओ, मैं तुम्हारी मदद जरूर करूंगा। पेड़ भैया, मेरे मासूम बच्चे कल शाम से भूखे हैं और भूख से तड़प रहे हैं। इस मूसलाधार बारिश ने सारा जंगल डुबो दिया, कहीं एक दाना तक नहीं मिल रहा। यहाँ तक कि अपने पड़ोसियों ने भी मुंह फेर लिया। ऊपर से
उस क्रूर चील का खौफ अलग सता रहा है। घबराओ मत बेटी, ऐसी कठिन मुसीबत में मैं तुम्हारा साथ जरूर दूंगा। तुम बहुत ममतामयी और नेक दिल हो। ये लो मेरा जादुई सेब, इसे अपने घोंसले ले जाओ और दिल से सच्चे मन से जो भी मांगोगी ये पलक झपकते ही पूरा कर देगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया पेड़ भैया, आपने आज मेरी टूटी हुई उम्मीद बचा ली। मैं ये एहसान कभी नहीं भूलूंगी। चलो कोमल बहन, अब देर मत करो, बच्चे बेसब्री से इंतजार कर रहे होंगे। कोमल जादुई सेब को चोंच में मजबूती से दबाए तेजी से उड़कर अपने टपकते घोंसले पहुंचती है, जहां उसके दोनों बच्चे भूख और ठंड से अब भी कांपते हुए सिसक रहे हैं। माँ आ गई। माँ, कुछ लाई हो क्या? मुझसे अब और भूख सहन नहीं होती। माँ, बहुत भूख लगी है, आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा है। हे जादुई सेब, मेरे बच्चों और इस बारिश में भूखे बैठे इस जंगल के हर पक्षी के लिए भरपूर, ताज़ा और स्वादिष्ट भोजन इसी वक्त प्रकट कर दो। एक चमकीली सुनहरी रोशनी चारों तरफ फैलती है और पूरे घोंसले को जगमगा देती है। पलक झपकते ही आसपास ताजे दानों, मीठे फलों, गर्म बीजों और सुगंधित मेवों का ढेर लग जाता है। बारिश की बूंदें भी मानो थम सी जाती हैं। वाह माँ, इतना सारा स्वादिष्ट खाना, मैंने तो कभी इतना अच्छा दाना नहीं देखा। माँ, तुमने हमें बचा लिया। तुम दुनिया की सबसे अच्छी माँ हो। खाओ मेरे बच्चों, जी भर कर खाओ। अब इस जंगल में कोई भी भूखा नहीं सोएगा, ये मेरा वादा है। ताजे दाने की मीठी खुशबू पाकर तोता, कबूतर और आसपास के सारे भूखे और भीगे पक्षी भी वहाँ खिंचे चले आते हैं। तभी शर्मिंदगी से सिर झुकाए कालू कौवा और बिजली भी भीगते कांपते वहाँ आ पहुँचते हैं। कोमल बहन, हमें माफ कर दो। हमने स्वार्थ में आकर तुम्हारी और तुम्हारे मासूम बच्चों की मदद नहीं की। ये हमारी बहुत बड़ी भूल थी। हाँ, हमें बहुत शर्म आ रही है। डर और लालच में हमने तुम्हें मना कर दिया था, जबकि तुम मुसीबत में थी। कोई बात नहीं कालू भाई, बिजली भाभी, आओ तुम भी आराम से बैठकर खाओ। मुसीबत में एक दूसरे का साथ देना ही असली रिश्ता होता है, गुस्सा रखने से कुछ नहीं मिलता। वाह कोमल बहन, तुम्हारा दिल सच में सोने जैसा है। इतना कुछ सहकर भी तुमने बुरा नहीं माना। आज की ये डरावनी बारिश भी अब मुसीबत नहीं बल्कि एक खुशहाल उत्सव जैसी लग रही है। सारे पक्षी मिलकर हंसी खुशी से भोजन करते हैं, एक दूसरे को दाना खिलाते हैं और पुरानी शिकायतें भूलकर गले मिलते हैं। बारिश की बूंदें अब डर का नहीं बल्कि खुशी और एकता का संगीत बजाती लगती है। दूर आसमान में भूखा चील भी ये चमकती रोशनी देखता है, पर जादुई पेड़ की शक्ति के आगे वो पास आने की हिम्मत नहीं जुटा पाता और उदास होकर लौट जाता है। रात धीरे धीरे ढलने लगती है और बारिश की तेज धार अब हल्की फुहार में बदल चुकी है। घोंसले के चारों ओर बिखरा दाना अब भी चमकीली रोशनी में जगमगा रहा है, मानो जादुई पेड़ ने अपना आशीर्वाद उस पूरी जगह पर बिखेर दिया हो। माँ, कल फिर से इतना ही दाना मिलेगा ना? मुझे डर लगता है कि कहीं फिर से भूखा ना रहना पड़े। मेरे बच्चों, चाहे जो भी हो, माँ हमेशा तुम्हारे लिए मेहनत करेगी। और अगर तभी सच में बहुत मुश्किल आई तो जादुई पेड़ और हमारे सच्चे दोस्त हमेशा हमारे साथ रहेंगे। बस याद रखना, कभी हिम्मत मत हारना। धीरे धीरे बादल छटने लगते हैं और बारिश के पीछे से हल्की सुनहरी धूप झांकने लगती है। पूरा जंगल एक नई ताजगी और उम्मीद से भर उठता है। तोता और कबूतर भी अपने घोंसलों की ओर मुस्कुराते हुए उड़ जाते हैं। कोमल बहन, कल सुबह फिर मिलते हैं। आज तुमने साबित कर दिया कि हिम्मत और भरोसे से हर तूफान पार हो जाता है। हाँ, और अब हम सब मिलकर एक दूसरे का ख्याल रखेंगे, चाहे मौसम कैसा भी हो। कोमल अपने दोनों बच्चों को सीने से लगाकर मुस्कुराती है। बाहर सुबह की पहली किरण जंगल पर पड़ती है और पूरा वातावरण चहचहाहट से गूंज उठता है। हाँ तो दोस्तों, कैसी लगी आपको भूख और चमत्कार की ये भावुक कहानी? इससे हमें यही सीख मिलती है कि चाहे मुसीबत कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, सच्चा प्रेम, धीरज और एक दूसरे का साथ हर अंधेरी और बरसाती रात को उजाले में बदल सकता है। जंगल के किनारे कोमल चिड़िया का एक छोटा सा घर था। घर छोटा जरूर था, लेकिन इसमें प्यार की कोई कमी ना थी। कोमल चिड़िया और चंदू चिड़ा मेहनत करके अपने बच्चों मीना और बबलू का पालन पोषण करते थे। उधर जंगल के दूसरे हिस्से में बादल कौवा और बिजली कौवी का बहुत बड़ा घर था। इनके पास
खूब पैसा था। इनका बेटा जुगनू भी इसी घर में रहता था। एक सुबह मीना और बबलू स्कूल जाने की तैयारी कर रहे थे। मम्मा जरा देखिए ना, मेरी स्कूल की किताब कहाँ रखी है, मुझे देर हो रही है। चिंता मत करो मीना, मैंने तुम्हारी पढ़ाई की किताब साफ करके मेज पर रखी है, वहाँ से उठा लो। मम्मा देखो ना, मेरे स्कूल का बैग कोने से थोड़ा सा फट गया है। स्कूल में सब मेरा मजाक उड़ाएंगे। बबलू बेटा चिंता मत करो, शाम को जब मैं काम से वापस आऊंगा तो तुम्हारा बैग बिल्कुल नया बना दूंगा। अपने बाबा की बात सुनकर मीना और बबलू खुशी से मुस्कुराने लगते हैं और अपना बैग उठाकर स्कूल की तरफ चल पड़ते हैं। उसी समय बादल कावा, बिजली कावी और उनका बेटा जुगनू उड़ते हुए वहाँ से गुजर रहे थे। अचानक जुगनू की नजर बबलू के उस पुराने और फटे हुए बैग पर पड़ती है तो वो जोर जोर से हंसने लगता है। अरे बबलू जरा अपना बैग तो देखो, ये स्कूल का बैग है या कोई आलू की पुरानी बोरी। हा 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 हा। क्यों जुगनू, इसमें क्या हुआ? बैग तो सिर्फ किताबें रखने के लिए होता है ना। अरे जाओ जाओ, मेरा चमकदार बैग देखो, ये बाबा ने शहर वाले जंगल से मेरे लिए मंगवाया है। हाँ बेटा जुगनू, इस जंगल में कुछ पक्षी बहुत गरीब हैं, जिनके पास अपने बच्चों के लिए एक नया बैग खरीदने के भी पैसे नहीं हैं। बिजली कावी की ये कड़वी बातें सुनकर छोटी मीना को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता और वो अपनी मासूम आवाज में कहती है, बिजली आंटी, गरीब होना कोई बुराई या पाप नहीं है। हम गरीब जरूर हैं, लेकिन हमारे दिल बहुत बड़े हैं। हा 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 हा। अरे छोटी चिड़िया, ये दिल बड़ा होने वाली बातें सिर्फ गरीब पक्षी खुद को तसल्ली देने के लिए कहते हैं। दुनिया में इज्जत सिर्फ पैसे वालों की ही होती है। ऐसा कहते हुए वो तीनों हंसते हुए वहाँ से चले जाते हैं। मीना और बबलू के चेहरे पर उदासी छा गई थी, इनकी आंखों में आंसू आ गए थे। कोमल चिड़िया अपने बच्चों को गले से लगा लेती है। मेरे प्यारे बच्चों, कभी भी किसी की दौलत देखकर खुद को छोटा या कमजोर मत समझना। हाँ बच्चों, तुम्हारी मम्मा बिल्कुल ठीक कह रही है। असली अमीरी पैसे से नहीं होती, बल्कि असली अमीरी पक्षी का दिमाग, इसका इल्म और इसके अच्छे संस्कार होते हैं। अपने बाबा और मम्मा की बातें सुनकर बच्चे अपने आप को हौसला देते हैं। उनके उदास चेहरे फिर से खिल उठते हैं। कुछ दिनों बाद जंगल के स्कूल में एक बहुत बड़ी अहम घोषणा की जाती है। स्कूल के तमाम बच्चे बड़े मैदान में एक साथ जमा हो जाते हैं। स्कूल के प्रिंसिपल उल्लू माइक में बोलते हैं, सुनो प्यारे बच्चों, अगले इतवार को हमारे जंगल में एक बहुत बड़ी ज्ञान प्रतियोगिता होने वाली है। जो बच्चा भी प्रतियोगिता जीतेगा, इसे सुनहरा मेडल दिया जाएगा और जंगल का सबसे बुद्धिमान पक्षी भी घोषित किया जाएगा। ये सुनकर सभी बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं। जुगनू का भी खुशी के मारे कूद रहा था। ये मेडल मेरा ही होगा। स्कूल खत्म होने के बाद जुगनू का उड़ते हुए अपने घर जाता है। बाबा मम्मा, स्कूल में ज्ञान प्रतियोगिता है, मैं वो सुनहरा मेडल हर हाल में जीतना चाहता हूँ। जुगनू बेटा, चिंता मत करो, तुम ही जीतोगे। तुम्हें जीतना ही होगा क्योंकि तुम बादल कव्वे के बेटे हो। हाँ बेटा, हम तुम्हारी पढ़ाई के लिए कल ही शहर जाएंगे और वहाँ से महंगी और बड़ी बड़ी किताबें खरीद कर लाएंगे। फिर देखना, तुम ही सबसे आगे होगे। उधर दूसरी तरफ कोमल चिड़िया के छोटे घर पर बिल्कुल अलग माहौल था। इनके पास इतनी महंगी और नई किताबें खरीदने के लिए बिल्कुल पैसे नहीं थे, परंतु बच्चों के दिलों में कुछ कर दिखाने का जज्बा था। मम्मा, पापा, क्या हम दोनों भी इस ज्ञान प्रतियोगिता में हिस्सा ले सकते हैं? क्यों नहीं मीना बेटी, ये मुकाबला तो सबके लिए है, तुम दोनों जरूर हिस्सा लोगे। परंतु मम्मा, हमारे पास तो पढ़ने के लिए शहर की नई नई और महंगी किताबें भी नहीं हैं। बबलू बेटा, याद रखना, ज्ञान किताब की कीमत या इसकी चमक धमक से नहीं आता, बल्कि वो पक्षी की सच्ची मेहनत, लगन और सीखने के शौक से आता है। अपने पापा की बात से बच्चों में नया जोश भर जाता है। उस दिन के बाद से मीना और बबलू दिन रात एक करके खूब मेहनत करते हैं। शाम को वो बंटी अंकल के पास जाकर मुश्किल सवालों के जवाब सीखते हैं।
बंटी कबूतर दोनों बच्चों को पेड़ के नीचे छांव में बिठाकर जंगल की पुरानी कहानियाँ और ज्ञान देता है, जिसके बाद वो चीकू तोते के पास जाते हैं, जो इन्हें नदियों और पहाड़ों के बारे में नई नई बातें सिखाता है। आखिरकार मुकाबले का वो बड़ा दिन आ जाता है। पूरा जंगल स्कूल के बड़े मैदान में जमा था। बच्चों, मेरा पहला सवाल गौर से सुनो। हमारे इस पूरे जंगल का सबसे ऊंचा और पुराना पेड़ कौन सा है? सवाल सुनते ही जुगनू कौवा जल्दी से खड़ा हो जाता है ताकि वो सबसे पहले जवाब दे सके। ओ, मुझे इसका सही जवाब नहीं पता। मेरी महंगी किताब में ये नहीं लिखा था। ये देखकर बादल कौवा और बिजली कौवी का मुंह उतर जाता है। तभी छोटी मीना अपना पंख खड़ा करती है। प्रिंसिपल जी, इसका सही जवाब है साल का पेड़। वो हमारे जंगल के वसत में है और सबसे ऊंचा है। बिल्कुल सही जवाब दिया। बहुत अच्छे मीना बेटी। मेरा दूसरा सवाल है, हमारे जंगल की नदी के पानी को साफ और पीने के लायक रखने के लिए सबसे जरूरी क्या काम है? इस बार बबलू जवाब देता है। प्रिंसिपल जी, नदी का पानी साफ रखने के लिए सबसे जरूरी है कि हम नदी में कभी भी कूड़ा या गंदी चीजें ना फेंकें और नदी के किनारों को हमेशा साफ रखें। बहुत बढ़िया जवाब बबलू बेटे। इधर एक एक करके मुश्किल सवाल पूछे जाने लगे। जुगनू कौवा महंगी किताबें होने के बावजूद भी उन सवालों के जवाब नहीं दे पा रहा था। बादल जी, ये कैसे हो सकता है? चिड़िया के गरीब बच्चे इतने सही सही जवाब कैसे दे रहे हैं? मैं भी यही सोच रहा हूँ बिजली। इतनी महंगी और शहर की किताबें लाने के बाद भी हमारा जुगनू गरीब बच्चों से पीछे क्यों रह गया? मुकाबले का अंतिम और सबसे अहम राउंड शुरू होता है, जो पूरे मुकाबले का सबसे कठिन सवाल था, जिस पर हार और जीत का फैसला होना था। बच्चों, अब आखिरी सवाल। जो इसका सही जवाब बताएगा वही जीतेगा। बताओ, दुनिया में असली अमीरी किसे कहते हैं? ये सवाल सुनकर पूरे मैदान में शांति छा जाती है। जुगनू कौवा भी मुंह देखता रह जाता है। तभी मीना उठती है। दुनिया में असली अमीरी कभी भी पैसे, सोने, चांदी या महंगी चीजों से नहीं होती। तो फिर मीना बेटी, असली अमीरी किससे होती है? साफ साफ बताओ। प्रिंसिपल जी, असली अमीरी हमारे अच्छे संस्कारों, बड़ों के अदब और हमारी कड़ी मेहनत और हमारे पास मौजूद अच्छे ज्ञान से होती है, जो बांटने से और बढ़ता है। ये जवाब सुनकर जंगल के पूरे पक्षी हैरान हो जाते हैं। बिल्कुल सही कहा। सुंदर जवाब। यही इस सवाल का सही उत्तर है। मुझे फख्र है तुम पर बेटी। तो पक्षियों, इस वर्ष की सबसे बड़ी ज्ञान प्रतियोगिता के विजेता हैं हमारी लाडली मीना और बबलू। ये सुनते ही कोमल चिड़िया, बंटी कबूतर, चीकू तोता और चंदू चिड़ा सब खुशी से झूमने लगते हैं। मम्मा, पापा, देखो, हम जीत गए। हम सच में जीत गए। हाँ बबलू भैया, हमारी मेहनत रंग ले आई। चिड़िया की आंखों में खुशी के आंसू आ जाते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, मुझे तुम दोनों पर बहुत गर्व है। तुमने आज साबित कर दिया कि मेहनत कभी बेकार नहीं जाती। दूसरी ओर कोने में जुगनू कौवा अकेला उदास खड़ा था। आज पहली बार वो ये बात अच्छे से समझ रहा था कि सिर्फ महंगी चीजें या पैसे होने से कोई पक्षी महान नहीं बनता। मीना और बबलू, तुम दोनों को इस जीत की बहुत बहुत बधाई हो। धन्यवाद जुगनू भैया। मुझे माफ कर देना बबलू, मैंने उस दिन तुम्हारे पुराने बैग का मजाक उड़ाया था और तुम्हें गरीब कहा था। कोई बात नहीं जुगनू भाई, हम सब दोस्त हैं। तुम उदास मत हो, अगली बार हम सब मिलकर पढ़ेंगे। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि असली अमीरी पैसे और महंगी चीजों में नहीं, बल्कि ज्ञान, मेहनत और अच्छे संस्कारों में होती है। जो पक्षी मेहनत और लगन से सीखते हैं, वो जीवन में जरूर सफल होते हैं। आसमान में गहरे काले बादल छा गए थे। तेज आंधी चलने लगी और बूंदाबांदी बारिश शुरू हो गई। हवा इतनी तेज थी कि पेड़ों की टहनियां झूम झूम कर कांप रही थीं। ऐसे में कोमल चिड़िया
आसमान में उड़ते उड़ते बहुत निराश हो गई और तेजी से अपने घोंसले की तरफ उड़ चली। ठीक उसी पेड़ के पास घनी झाड़ियों में कालू कौवा और बिजली कौवी दुबके बैठे थे। उनकी नजर लगातार कोमल चिड़िया के घोंसले पर टिकी हुई थी। देख बिजली, वो चिड़िया का घोंसला कितना आरामदायक और मजबूत है। बारिश में भी एक बूंद अंदर नहीं जाती। हाँ कालू, मुझे तो बहुत दिनों से यही घोंसला पसंद है। क्यों ना हम उन नन्हे बच्चों को डरा धमकाकर घर से बाहर निकाल दें और खुद कब्जा कर लें। यही तो मैं भी सोच रहा था। बस मौका मिलने की देर है। जैसे ही चिड़िया घर से बाहर जाएगी, हम अपना काम कर देंगे। उधर घोंसले के अंदर कोमल चिड़िया अपने दोनों नन्हे बच्चों के पास पहुंची, जो भूख से बेचैन थे। माँ, बहुत भूख लगी है। कब से आपका इंतजार कर रहे थे। मेरे बच्चों, बारिश की वजह से आज दाना ढूंढने में देर हो गई। तुम दोनों यही घोंसले में चुपचाप बैठे रहो। मैं अभी बाहर जाकर तुम्हारे लिए खाना लेकर आती हूँ। माँ, बाहर तो बहुत तेज आंधी चल रही है। आप जल्दी वापस आना, हमें डर लगता है। डरो मत मेरे बच्चों, दरवाजा अच्छे से बंद रखना और किसी अजनबी के लिए बिल्कुल मत खोलना, चाहे वो कोई भी हो। मैं जल्दी लौट आऊंगी। इतना कहकर कोमल चिड़िया तेज हवा से जूझते हुए भोजन की तलाश में उड़ गई और जैसे ही वो नजरों से ओझल हुई, झाड़ियों में छुपे कालू कौवा और बिजली कौवी की आंखों में चमक आ गई। बिजली, अब मौका है। चिड़िया जा चुकी है। चलो घोंसले के दरवाजे तक पहुंचते हैं। हाँ कालू, जल्दी चलो। इससे पहले कि वो वापस आए, हम बच्चों को डराकर घर खाली करवा लेंगे। दोनों कौवे उड़कर सीधे घोंसले के दरवाजे के पास जा पहुंचे और जोर जोर से दरवाजा खटखटाने लगे। ए बच्चों, जल्दी से दरवाजा खोलो। ये घोंसला अब हमारा है। तुम दोनों को यहाँ से जाना होगा। नहीं नहीं, हम दरवाजा नहीं खोलेंगे। माँ ने मना किया है। आप यहाँ से चले जाइए। हाँ, हमारी माँ अभी आती ही होंगी। आप हमें डरा नहीं सकते। सुन लो बच्चों, अगर तुमने दरवाजा नहीं खोला तो हम अपनी तेज चोंच से पूरा घोंसला तोड़ डालेंगे। फिर तुम्हारे पास कहीं जगह नहीं बचेगी। सोच लो, अच्छे से दरवाजा खोल दो, वरना बहुत बुरा होगा। अंदर दोनों नन्हे बच्चे एक दूसरे से चिपक कर सहम गए थे, पर उन्होंने दरवाजा खोलने से साफ इनकार कर दिया। बाहर कौवे गुस्से में घोंसले को नोचने की धमकी दे रहे थे। तो दोस्तों, क्या आपको लगता है कि कौवे इस घोंसले पर कब्जा कर पाएंगे या नहीं? इस कहानी को पूरा देखने के लिए वीडियो को पूरा देखें ताकि पता चले कि आखिर क्या होता है। तो चलिए शुरू करते हैं।